नमस्कार दोस्तों, आज हम डेल इंस्पिरॉन 3000 सीरीज़ में जो राइजन 3 मॉडल जो आ रहा है 3505, इसमें हम SSD M.2 इंस्टॉल कैसे करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। ये राइजन 3 डेल का मॉडल है। इसके अंदर दोस्तों ये मेरे पास में एक ऑस्को की ऑन 900 M.2 NVMe SSD ड्राइव है 256 GB की। तो इस ड्राइव को मैं इसके अंदर इंस्टॉल करूँगा। उससे पहले दोस्तों हमें क्या करना होगा, जैसे हमारा राइजन 3 लैपटॉप है, हमें एक 32 GB की पेन ड्राइव की रिक्वायरमेंट होगी, जिसके अंदर क्या होगा, हमें इसकी ऑपरेटिंग सिस्टम जो OS है उसकी रिकवरी बनानी होगी। तो मैं सबसे पहले आपको रिकवरी बनाने का प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरीके से हम पेन ड्राइव में इसकी रिकवरी कॉपी करेंगे। प्लीज़ सी फर्स्ट। देखिए, सबसे पहले आपको सर्च बार में जाना है यहाँ पे और रिकवरी सर्च करना है आपको, रिकवरी ड्राइव। ठीक है, ये रिकवरी ड्राइव देखिए, ये ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना होगा। देन इसको मैसेज को आपको यस करना होगा, रिकवरी मीडिया क्रिएटर को यस कर दिया। अब ये पूछ रहा है क्रिएट अ रिकवरी ड्राइव। ठीक है, आपको बैकअप के साथ लेना है, विदाउट बैकअप। बैकअप के साथ लेना है तो इसको चेक मार्क करके और नेक्स्ट कर देना है। 2-3 मिनट का समय लेता है ये इसे रिकॉग्नाइज करने में। उसके बाद ये आपसे पेन ड्राइव कनेक्ट करने के लिए कहेगा। आप चाहे तो पेन ड्राइव पहले भी कनेक्ट कर सकते हैं इसमें 32 GB की, तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ताकि वो पेन ड्राइव का एरर नहीं देगा बाद में। तो इसमें 32 GB पेन ड्राइव की रिक्वायरमेंट होती है इसकी रिकवरी को बनाने के लिए। जैसा कि अब आप देख रहे हैं, ये सेटअप कंप्लीट हो गया। यहाँ पे ये 32 GB रिक्वायरमेंट है इसको पेन ड्राइव की, तो वो हमें इसको कनेक्ट करनी होगी। और उसके बाद यहाँ पे ये जो नेक्स्ट का जो बटन दिख रहा है, ये अभी डिसेबल शो हो रहा है। पेन ड्राइव जब कनेक्ट होगी तो ये इनेबल हो जाएगा। तो इसको नेक्स्ट पे क्लिक करके इस प्रोसेस को आगे करना होता है। और इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में अराउंड 40 to 50 मिनट लगते हैं। उसके बाद प्रोसेस ये कंप्लीट हो जाता है। ये आप देख रहे हैं राइजन 3 मॉडल है। अब हम इसके अंदर M.2 NVMe SSD इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस लैपटॉप को बैक साइड से इसके जितने भी स्क्रू है वो हमें सारे ओपन करने होंगे। जैसे कि देख रहे हैं, ये सारे स्क्रू के दिख रहे हैं, ये सारे हमें ओपन करने होंगे। ओपन करने के बाद से इस कवर को, बैक कवर को आपको उठाना होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने इसे स्क्रू मैंने पहले से ही ओपन किए हुए हैं ताकि वीडियो ज़्यादा लॉन्ग ना जाए, इसलिए। ठीक है, ये कवर स्क्रू ओपन करके इस कवर को इस तरीके से आप ओपन कर लेंगे बैक साइड से, इस तरीके से। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये इसके अंदर रैम का स्लॉट है और एक इसमें एक्स्ट्रा स्लॉट दिया हुआ है। रैम कभी फ्यूचर में अपग्रेड करनी हो हमें, तो हम यहाँ पे रैम लगा सकते हैं। ये आप देख रहे हैं, इसका SSD का स्लॉट है M.2 का। ये इसका PCI स्लॉट है M.2 का। यहाँ पे हम PCI M.2 अपनी SSD इंस्टॉल करेंगे। ये देख रहे हैं, ये बैटरी है इसकी, और ये इसकी 1 TB की हार्ड ड्राइव लगी हुई है ऑलरेडी, जो जिसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल है। हमने इसी का ही ऑपरेटिंग सिस्टम को रिकवरी ड्राइव बनाया जो पेन ड्राइव में। तो अब हम इसके अंदर M.2 लगाएंगे। देखिए कैसे लगाएंगे हम। ये आप देख रहे हैं, ये वाली मैं ड्राइव लगा रहा हूँ उसमें। ये देखिए, ये इस स्लॉट के अंदर इस तरीके से हम लगा देंगे। हार्ड ड्राइव को ये हमने इंस्टॉल कर दिया और ये स्क्रू से इसको टाइट कर दिया है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, जो इसकी हार्ड ड्राइव है, ये जो इंटरनल हार्ड ड्राइव जो लगी हुई है, इसको हमें डिस्कनेक्ट करना है। तो हम इस कनेक्टर को डिस्कनेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम बैटरी
इसकी डिस्कनेक्ट करेंगे। देख रहे हैं आप, ये स्क्रू लगे हुए हैं। ये स्क्रू मुझे इसके सारे ओपन करने पड़ेंगे पहले। तो ये मैं स्क्रू उसके ओपन कर रहा हूँ। 5 मिनट तो नहीं होंगे ना। ठीक है, ये इसके जो 3 स्क्रूज थे वो मैंने ओपन कर दिए हैं। ये देखिए, अब हम बैटरी को यहाँ से हल्का सा उठा करके इस साइड रख लेंगे। ये आप देख रहे हैं, ये इसका हार्ड डिस्क का कनेक्टर है। ये देखिए, इस कनेक्टर को यहाँ से हम रिमूव करेंगे। ये लॉक है, इस लॉक को हम अपनी फिंगर से थोड़ा ऊपर की तरफ पुल आउट करते हुए, और जब वो लॉक ओपन हो जाता है तो हम वायर को सिंपली डिस्कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब हार्ड डिस्क को डिस्कनेक्ट करने के बाद में हम बैटरी को एज इट इज़ उसकी पोजीशन पे रख करके अब इसके अंदर हम वो वाला प्रोसेस इंस्टॉल करेंगे जो हमने पेन ड्राइव रिकवरी, जो पेन ड्राइव हमने इंस्टॉल करी है। ठीक है, अभी फ़िलहाल हम इसको टेम्परेरी, इसका कवर ओपन ना रहने के कारण इसको हम टेम्परेरी कवर कर करके और लैपटॉप को हम प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। ठीक है, इसको सबसे पहले हम चार्जर से कनेक्ट कर लेंगे। इस प्रोसेस को चलाते वक्त ये याद रखें कि इसको चार्जर से ज़रूर कनेक्ट करना है। उसके बाद हम इसे, ये मैंने पेन ड्राइव जो रिकवरी की बना रखी है ऑलरेडी, इसे हम यहाँ कनेक्ट करेंगे। ठीक है, कनेक्ट कर दिया मैंने। अब आपको लैपटॉप को ऑन करना है पावर से, और F12 का बटन आपको प्रेस करते रहना है। यहाँ पे ये F12 का जो बटन है इसे प्रेस करना है। ये देखिए, स्क्रीन ऑन हो गई है। यहाँ पे ऑप्शन आता है पेन ड्राइव सेलेक्ट करने का। पेन ड्राइव जो लगाई थी, मेरी पेन ड्राइव किंगस्टन की है। तो ये देखिए, फर्स्ट नंबर पे दिख रहा होगा आपको UEFI बूट, और सेकंड पे आ रहा है USB 1 किंगस्टन DT माइक्रो DU 3.0। ये मेरी पेन ड्राइव है। मुझे इसे सेलेक्ट करके और एंटर का बटन प्रेस करना है कीबोर्ड से। उसके बाद में ये प्रोसेस चालू हो जाएगा इसका रिकवरी का। अभी आप देखते रहिए। इस प्रोसेस में भी लगभग 40 to 50 मिनट लगती है। मैं भी डाल दूँ। ये देखिए, ऑन हो गया है। ठीक है, चूज़ योर कीबोर्ड लेआउट, US पे क्लिक किया हमने। आप अपने अकॉर्डिंगली रीजन सेलेक्ट कर सकते हैं। रिकवर फ्रॉम ए ड्राइव, यहाँ पे ये सिलेक्ट करना है आपको। देन ये आपसे पूछेगा कि जस्ट रिमूव माय फाइल या फुल्ली क्लीन, तो आपको उसको फुल्ली क्लीन ड्राइव करना है, क्लिक कर देना है, और ये प्रोसेस इसका स्टार्ट हो जाएगा। याद रखें, इस प्रोसेस को 50 मिनट मिनिमम लगेंगे। ये देखिए, ये ऑप्शन नज़र आएंगे आपको। ठीक है, आप इसको ठीक से रीड करके और इसको रिकवर पे क्लिक कर सकते हैं इस तरीके से। रिकवरिंग दिस पीसी स्टार्ट हो चुका है। अभी ये 1% पे है। इस तरीके से ये 100% पे जाएगा, तो इसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा।
50 मिनट के अराउंड, तो आपको वेट करना होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं ये प्रोसेस अभी 23% कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे ही ये पूरा होगा और पूरा होने के बाद ये रिबूट होगा, तभी ड्राइव बन जाएगी, रिकवरी ड्राइव इंस्टॉल हो जाएगी इसमें। तो उसके बाद ये रिबूट होगा। रिबूट होने के बाद फर्स्ट टाइम जैसे लैपटॉप बूट होता है वैसे कॉन्फ़िगर होगी इसकी ऑपरेटिंग सिस्टम, विंडोज़ कॉन्फ़िगर होगी और फिर ये लैपटॉप रेडी हो जाएगा। जब पूरी विंडो ऑन हो जाए इसकी, उसके बाद इसको शट डाउन करके और जो इसकी हार्ड डिस्क जो हमने डिस्कनेक्ट करी थी 1 टेराबाइट की जो हार्ड ड्राइव है इंटरनल, उसको एज इट इज़ कनेक्ट करना है हमें, और कनेक्ट करके हमें इस लैपटॉप को ऑन करना होगा। तो आप जब इसे ऑन करेंगे तो ऐसा नहीं है कि ये आपका हार्ड डिस्क के ऊपर बूट होगा, ये आपकी SSD पे ही बूट होगा। M.2 जो NVMe हमने इंस्टॉल करी है इसके अंदर, ये उसी पे ही इंस्टॉल होके उसी पे ही ऑपरेटिंग सिस्टम बूट होगा डायरेक्टली। और आप अंदर जाके अपनी जो ड्राइव है उसको आप फॉर्मेट कर सकते हो। जब आपका लैपटॉप ऑन हो जाएगा तो माई कंप्यूटर में जब जाएंगे आप, तो वहाँ पे जाके आपके जो 1 टेराबाइट की जो ऑपरेटिंग सिस्टम की जो पार्टीशन है उसको आप वहाँ पे राइट क्लिक करके फॉर्मेट कर सकते हैं। ओके भाइयों, थैंक यू सो मच। और मेरी वीडियो को देखना ना भूलें, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।